अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये स्कूटी आई है मेरे पास। ये आवाज़ सुन लें हाफ मोटर से। पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था और कंट्रोलर भी चेक करके दिखाया था, उसकी कंटिन्यूटी और 3 फेस वायर में कितना करंट आता है वो भी चेक करवाया था। तो मसला जो है ना, ये एक सेंसर की ख़राबी थी, एक सेंसर फॉल्टी था। येलो कलर की वायर यानी कि शो नहीं होती थी कंटिन्यूटी। तो मज़ीद मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। आपके पास ऐसा मसला हो जाए तो पहले कैसे चेक करेंगे वो भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, आवाज़ सुने, ये आवाज़ देखें। ये देखें 3 फेस वैसे तो खोलनी है, मैंने आपको वीडियो में पिछली वीडियो में चेक करवाया था, लेकिन ये खोल के ये हाफ मोटर भी चेक करते हैं जो भी वाइंडिंग कैसे है। और 3 फेस यानी कि ये हाफ मोटर हॉल सेंसर वाली जो ग्रिप है इसमें कंटिन्यूटी कितनी आ रही है ये भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये 3 फेस वायर भी खोल लूँ, मैं आपको वोल्टेज भी चेक करवाता हूँ और ये हाफ मोटर की कंटिन्यूटी सेंसरों की कैसे चेक करनी है ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये पहले तो हम वोल्टेज चेक करेंगे। ये 3 फेस वायर वाली जगह पे, ये ब्लू ग्रीन येलो पे, ठीक है। ये मीटर को 200 वोल्ट पे रखा है और यहाँ पे 3 फेस वायर पे हम चेक करेंगे जब भी वोल्टेज आ रही है। देखा, ये मीटर एक साइड पे मैं रख रहा हूँ और एक्सीलेटर दे के देखते हैं जो कितने वोल्ट शो होते हैं। ये देखा, ये वोल्टेज शो हो रहे हैं एक साइड पे। अब दूसरी साइड पे लगा रहा हूँ, ये एक्सीलेटर भी दे रहा हूँ, ये भी आपने एक्सीलेटर देना है। ये देखा, ये वोल्टेज शो हो रहे हैं, ठीक है। ऐसे एक्सीलेटर देने से वोल्टेज, अब तीसरी पे लगा रहा हूँ, ये देखें ये वोल्टेज शो हो रहे हैं। देखा, ऐसे आप चेक कर लिया करें। अब मीटर को हमने रखना है कंटिन्यूटी पे, यहाँ बजर पे रखना है, ये देखें बजर पे रखना है। और हाफ मोटर सेंसर की जो है ना कंटिन्यूटी चेक करनी है हमने। ये देखा है रेड ब्लैक इस साइड पे है, ब्लैक वायर पे हमने रखना है रेड वायर को, रेड मीटर की रेड। तो येलो ग्रीन और ब्लू यहाँ पे हमने कंटिन्यूटी चेक करनी है जब कितनी शो हो रही है। ये देखें, ये मैंने लगाया है येलो पे कुछ शो नहीं हो रहा। अब मैं ग्रीन पे लगा रहा हूँ, ये देखें ग्रीन पे शो हो रहा है। अब ब्लू पे, ये ब्लू पे भी शो हो रहा है और ग्रीन पे भी शो हो रहा है कंटिन्यूटी, और यहाँ येलो पे नहीं हो रही। ये देखा है येलो पे नहीं हो रही, इसका मतलब है हाफ मोटर में कोई सेंसर की ख़राबी है या कोई वायर डैमेज है। अब हाफ मोटर खोलते हैं इसकी तो फिर आपको मैं चेक करवाता हूँ। ये देखें दोस्तों, ये मैंने अब आपको ये मैं आप दिखाऊंगा। एक तो चार्जर से चेक करने का तरीका, जो इसका फंक्शन क्या है, इस सेंसर का फंक्शन क्या है। जब भी आप ऐसे तो नहीं डाल देंगे लीनियर, बाईपोलर, यूनिपोलर, कौन सा डालेंगे ये आपको कैसे मालूम होगा जो इस यहाँ पे सेंसर कौन से लगे हुए हैं और इसका फंक्शन क्या है। तो एक तो हम यहाँ इनका फंक्शन चेक करेंगे जो भी ये कैसे कंटिन्यूटी देते हैं और कैसे वोल्टेज देते हैं साउथ पोल नॉर्थ पोल से। तो ये भी चेक करवाता हूँ आपको, और ये चेक करने का तरीका यानी कि सेंसर की कंटिन्यूटी भी चेक करने का तरीका मैंने आपको पहले भी दिखाया था वीडियो में, आप भी दिखा रहा हूँ जो कौन सी वायर में जो है ना, कौन से सेंसर में कंटिन्यूटी शो नहीं हो रही। पहले तो ये दिखा दूँ, फिर इसका फंक्शन चेक करते हैं।
शोर है कोऑपरेट कर लेना। ये देखें ना, रेड और ब्लैक यहाँ ब्लैक वायर पे हम रेड रखेंगे, रेड मीटर की रेड। ये तरीका आप देख लें, ब्लैक वायर पे मैंने मीटर की रेड वायर रख दिया, ठीक है। अब यहाँ रेड, ब्लू, ग्रीन और येलो यहाँ पे चेक करेंगे जो भी कैसे कंटिन्यूटी शो होती है। मीटर पे दिखाओ, ये देखें ना, मीटर पे ये मैं अब ब्लू पे रख रहा हूँ, देखा है ये फ्रिक्वेंसी शो हो रही है। इस पर ना शो हो तो इसका मतलब है कोई ख़राबी है कोई। अच्छा, ये ग्रीन पे रख रहा हूँ, ये ग्रीन पे भी शो हो रहा है। अब ये येलो पे रख रहा हूँ, येलो पे कुछ नहीं शो हो रहा। अब येलो की हम वायर चेक करेंगे, जो भी वायर तो कहीं डैमेज नहीं है। तो ये येलो पे मैंने मीटर की वायर लगा दी है। अब यहाँ पे येलो की वायर ये है। अब यहाँ पे ये देखा बीफ की आवाज़ आ रही है, ये बीफ की आवाज़ आ रही है। यहाँ पे तो बीफ की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब है वायर सही है, इसकी वायर कहीं डैमेज नहीं है। तो इसका मतलब है ये सेंसर ही ख़राब है इसका। ये यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, यानी कि सेंटर में आपने जो है ना ब्लैक रेड मीटर की रेड आपने रख देनी है। तो एक एक का सेंसर आप चेक करेंगे। जो यहाँ पे ये देखें, ये भी शो हो रहा है, और यहाँ पे देखें सेंटर में ये भी शो हो रहा है। अब यहाँ पे नहीं शो हो रहा, इसका मतलब है सेंसर ख़राब है। अब वीडियो तो लंबी हो जाएगी, लेकिन अब ये मेन तरीका, यानी कि मेन जो तरीका है वो आपको चेक करवाऊँ। ये 5 वोल्ट का चार्जर हो आपके पास, ये ऐसे लगा दें, और यहाँ पे वोल्टेज हो नेगेटिव पॉजिटिव, कलर टू कलर लगानी है। यहाँ ये आप नोट कर लें, यहाँ पे कलर टू कलर लगानी है। मीटर को मैंने पहले बजर पे रखा था, अब मैं रख रहा हूँ DC 20 वोल्ट पे, यानी कि 200 वोल्ट पे नहीं, 20 वोल्ट पे, ठीक है। ये 20 वोल्ट पे मैंने रखा है। अब ये चेक करेंगे जो इसका फंक्शन क्या है सेंसर का, बाईपोलर है या यूनिपोलर है, ये चीज़ हम चेक करेंगे। अब मैं ये स्विच लगा लूँ, स्विच लगाओ भाई। ये चार्जर मैंने ऑन कर लिया है। अब ये देखें, ये कलर टू कलर ये मैं चेक कर रहा हूँ, जो भी वोल्टेज भी आ रहे हैं नहीं आ रहा है। ये देखें, ये वोल्टेज शो हो रहे हैं, 5 वोल्ट शो हो रहे हैं, ठीक है। अब ये कलर टू कलर हमने लगाना है। जो भी ये चेक करना है, जो भी सेंसर कौन सी क्वालिटी का है, कैसे यानी कि चेक करना है, ये मैं आपको पूरा तरीका बताता हूँ जो कैसे चेक करना है। ये कलर टू कलर मैं लगा रहा हूँ। ये देखें, ब्लैक के साथ ब्लैक और रेड के साथ रेड। फिर हमने सिग्नल क्वालिटी चेक करनी है ना, जो भी सिग्नल कैसे आ रहे हैं, ये ऐसे आप चार्जर बना लें। अच्छा, अब ये सिग्नल हम चेक करेंगे, जो इसके सिग्नल कैसे आने चाहिए। ये देखिए, ये ब्लैक के साथ मैं ब्लैक लगा रहा हूँ। अब वोल्टेज ये यहाँ पे चेक करेंगे, जो भी आ रहे हैं नहीं आ रहे, ये देखें। अब मैग्नेट से चेक करेंगे, जो भी क्या फंक्शन है इसका सिग्नल वाली वायर पे। अब ये देखो दोस्तों, पहले ये सेंसर चेक करेंगे, ब्लू वाला, फिर ग्रीन वाला, फिर येलो वाला। येलो वाला तो ख़राब है, लेकिन ये भी मैं आपको चेक करवाऊंगा। ये मैंने कलर टू कलर यानी कि ये ब्लैक के साथ ब्लैक लगा दिया, और सिग्नल वाली पे हमने जो है ना ये लगाना है ब्लू ग्रीन येलो, ठीक है। अब मैं ब्लू पे लगा रहा हूँ। अब इसका फंक्शन आपको दिखा दूँ, लगाओ भाई। यहाँ पे देखें ऑन नहीं है ये अब ये देखें, ये साउथ पोल लगा रहा है, अब नॉर्थ पोल लगा रहा है। ये देखें, यहाँ पे ऑन हो गया। मीटर को देखें, यहाँ पे ऑन है ना। अब मैग्नेट यानी कि दूसरी रोक लगाएंगे ना, यानी कि साउथ पोल नॉर्थ पोल है ना, यहाँ ये देखें ऑफ हो गया, ये यहाँ पे ऑन हो गया। यानी कि मैग्नेट चेंज करते हैं। मैग्नेट दिखाओ ना, ये देखिए यहाँ पे साउथ पोल और नॉर्थ पोल, साउथ पोल नॉर्थ पोल, ये आप नोट कर लें। ये हार्ड डिस्क का मैग्नेट मैं ले आया हूँ। ये देखिए यहाँ पे ऑन हो गया और यहाँ पे ऑफ हो गया, ठीक है। ये सेंसर का फंक्शन यही है, यानी कि 41F बाईपोलर, यानी कि मैं लगाता हूँ वो 41F जो है ना वो बाईपोलर है। ये आप नोट कर लें। ये ब्लू पे तो मैंने चेक कर लिया, अब हम ग्रीन पे चेक करेंगे। ये देखें, ये ग्रीन पे ये अब ऑफ है ना, ये ऑन करके दिखाते हैं आपको। ये देखें, ये छोड़ो भाई, ये ऑन हो गया, यानी कि ये एक वोल्ट शो हो रहा है ना। ये यहाँ पे ये देखें ऑफ, ये यहाँ पे ऑन हो गया, ठीक है। ऐसे आपको पता चलेगा। अब येलो पे चेक करते हैं। येलो पे देखें, ये कि फ्रिक्वेंसी शो हो रही है, यानी कि ये ख़राबी की फॉल्टी की वजह से। अब यहाँ पे ये देखें, ये मैग्नेट से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो इसको जो है ना अब बाईपोलर सेंसर लगाएंगे। इसका चेक करने का मैंने आपको बता दिया, या बार बार ये बता रहा हूँ, जो भी इनमें से कोई सेंसर तो सही होगा ना।
ये ऐसे आपने चेक कर लेना है। मैं दोबारा आपको बता दूं, यानी कि रेड और ब्लैक, ये चार्जर की रेड और ब्लैक यानी कि यहाँ कलर टू कलर लगानी है। फिर सिग्नल वाली यानी कि सिग्नल चेक करने हैं इनके, जो भी कितने वोल्ट आ रहे हैं। साउथ पोल नॉर्थ पोल लगाना है यहाँ, ये आपको पता चल जाएगा। बाईपोलर है, यूनिपोलर है, ठीक है। ये येलो ग्रीन ब्लू, यहाँ से मीटर की वायर आपने लगानी है। ये आप मैंने भी आपको चेक करवा के दिखाया है, वो थोड़ा सा नज़र ना आया हो ये कपलर तो वो कोऑपरेट कर लेना। तो ये ऐसे आप चेक करेंगे। अब इसका सेंसर जो है ना 41F डालेंगे, वो उसका फंक्शन भी मैं आपको चेक करवाता हूँ, फिर डाल के आपको दिखाता हूँ। अब एक तो हम जो है ना इसको, ये मैंने काट दिया है सेंसर की तीनों पॉइंट, ये काट दिए हैं, क्योंकि ये पूरा चेसी बोर्ड निकालें तो ये सेंसर ख़राब हो जाएंगे। अब ये तो ठीक है, हम जो है ना और सेंसर डालेंगे तो इसको भी इतिहास से निकालेंगे। ये तो टूट के निकलेगा ना, ये टूट के निकलेगा। अब ये सेंसर भी डालेंगे, ये 41F है, बाईपोलर है, ठीक है। ये बाईपोलर है और इसको चेक भी करवाऊँगा मैं आपको, जो चेक कैसे होता है। ये जैसे ये फंक्शन है इसका, इनका फंक्शन है ये, वैसे ही इसका फंक्शन है 41F का, ठीक है। ये भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। और ये शोल्डिंग करके इसको यहाँ पे शोल्डिंग कर देंगे एक एक पॉइंट पे। ये जैसे सीधा आता है वैसे ही डालेंगे, ठीक है, इसके अंदर। फिर शोल्डिंग करके फालतू काट देंगे, ठीक है। खुदा न खास्ता ना चले तो विदाउट चेसी बोर्ड भी आप लगा सकते हैं, वो वीडियो है मेरे चैनल में लगाने का तरीका। ये देखें दोस्तों, ये सेंसर हम नया लगा रहे हैं। अब ये चेक करने का मैं आपको तरीका दिखा दूं, क्योंकि ये भी बाईपोलर है ना 41F। ये देखें, ये यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा साउथ पोल पे, अब नॉर्थ पोल पे यानी कि ऑन हो रहा है। ये देखें, ये यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा। ये इसका ये तरीका है यानी कि चेक करने का। जो यूनिपोलर होता है उसका फंक्शन ये है, साउथ पोल नॉर्थ पोल से ऑन ऑफ होता है। जो बाईपोलर होता है वो एक साइड से ऑन होगा और दूसरी साइड से ऑफ होगा, इसका फंक्शन ये है। इसके मोटर के सेंसर जो है इसका भी फंक्शन यही है। ये देखा दोस्तों, ये मैंने नया सेंसर लगा दिया है, ये यहाँ पे काट के शोल्डिंग कर दिया है। अब इसकी सफाई करके फिट करते हैं इसको। ये देखा, ये देखा दोस्तों, मैंने बस ये तीन बोर्ड लगा के मैंने कहा चलो चेक कर लूँ, जब भी तजर्बा हमारा कामयाब होता है नहीं होता है। यानी कि मुझे तो मालूम है, मैंने तो ये तजर्बे किए हुए हैं सेंसर डालने के, यानी कि कौन सा सेंसर डालना चाहिए। और क्या, ये देखा, ये मैं कनेक्शन भी मैंने कर लिए हैं, ठीक है। ये 3 फेस वायर भी लगा दी है और ये इसको चला के भी आपको दिखाता हूँ। ये अभी इसको फिटिंग पूरी नहीं की, ये एक्सल वगैरह ढीले हैं। ये देखा, एक्सल वगैरह ये ढीले हैं और मैं आपको चेक करवा दूँ। ये देखा, स्विच लगा लिया है, ये देखो, ये अभी ढीले हैं यहाँ से एक्सल वगैरह, तो इसीलिए यानी कि ये झटके मार रही है, लेकिन ये चल सही रही है। ये देखा, ये अब जो है ना इसकी पत्ते वगैरह वाचने हैं, ये अब पूरा सामान ये इसका फिटिंग करना है। ये फिट करके फिर जो है ना इसको मुकम्मल करेंगे। मैंने आपको चला के दिखा दिया है, अब सही चल रही है। यानी कि जो आवाज़ कर रही थी वो डस्ट चढ़ा हुआ था पानी की वजह से, तो वो भी सफाई कर ली। और सेंसर भी मैंने आपको डाल के दिखा दिया, जो यूनिपोलर है बाईपोलर है। यानी कि ये वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको समझ आएगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। चला